हेलो गाइस, आप सबका स्वागत है आपके फेवरेट रिएक्शन चैनल में। और आज हम लेके आए मार्शल का क्लाइमैक्स सीन का रिएक्शन। बट कोई टेंशन नहीं, बिकॉज मार्शल है और मार्शल में हमने इंटरवल सीन भी देखा, उसका इंट्रो सीन भी देखा है। एंड मार्शल वन ऑफ द मोस्ट एपिक मूवीज रही है विजय जी की। लाइक उनका वो एंट्री सीन होना, हाथ ऊपर करके, फिर इंटरवल सीन होना, उसमें उनका दो रूप होना, उसके बाद हर एक चीज उनकी बहुत शानदार रही है। तो अब ये क्लाइमैक्स सीन लोग बहुत रेकमेंड कर रहे हैं, उसको पता नहीं क्लाइमैक्स जीएसटी सीन कहते हैं। तो लाइक पता नहीं क्या जीएसटी के रिलेटेड क्या है, और जीएसटी स्पीच कह रहे थे तो okay. मतलब क्या है क्लाइमेक्स सीन में जीएसटी के रिलेटेड स्पीच देते हैं, क्या करते हैं, तो वो चीज अंदर देखने को मिलेगी। पर जीएसटी को आए हुए तो अभी टाइम हो गया है। एंड ये भी मूवी 2017 में आई थी, तो फिर उसी अराउंड सब चीजें हुई थी, तो कैसा किया है, तो शायद से ये मूवी में रिलेटेड होगा कि जीएसटी की वजह से क्या इफेक्ट आया, और हो सकता है पैसों की कितनी हेरा फेरी हुई, उसकी लाइफ से उसके रिलेटेड मूवी हो सकती है, कुछ भी हो सकता है। और मेनली हमने जैसे टैगोर का कोर्ट सीन देखा हुआ है, और ऐसे कोर्ट सीन्स होते हैं, और जब भी विजय जी के भी ऐसे स्पीचेस बहुत सारे सुने हुए हैं, तो उसमें हमेशा वो सोशल इश्यूज को लेके बहुत ज्यादा अच्छी बात बोलते हैं, और ऐसा बोलते हैं जो लोगों को बहुत इम्पैक्ट करती है। तो शायद ये भी ऐसा कुछ सीन होगा देखने लायक, तो आप भी देखो, हम भी देखते हैं। लेट्स स्टार्ट। त्रिवेत्री वो आ गए। உள்ள நீ பேசாம இருந்ததுக்கு காரணம் இருக்கு, இப்ப நீ பேச வேண்டிய அவசியம் இருக்கு, பேசுவாங்க லோ போச்சானே உள்ள எத்தனையோ சாட்சிகளுக்கு முன்னால நான் நின்ன, இப்ப உங்க மனசாட்சி முன்னாடி நான் நிக்கிறேன், நான் செஞ்சது சரியா தப்பான்னு நீங்க தான் சொல்லணும். இத்தனை வரையில இருக்கிற உரிமை யார் சார் உங்களுக்கு கொடுத்தது? மனுஷ கண்மூடித்தனமா நம்புறது ரெண்டே பேர், உன்னை கடவுள், இன்னொன்னு டாக்டர். கடவுள் கூட மசரதாயம் கொடுக்குறோம், ஆனா டாக்டர் நம்பி தான் முசுரையே கொடுக்குறோம். அந்த டாக்டர் தப்பு பண்ணக்கூடாது, தப்பு பண்றவங்க டாக்டரா இருக்க கூடாது. எல்லா துறையில தான் தப்பு நடக்குது, ஆனா மருத்துவத்துல நடக்கிறதுக்கு பேர் தப்பு இல்லை, நம்பிக்கை துரோகம். துரோகத்துக்கு மன்னிப்பே கிடையாது. சார், மெடிக்கல் சிஸ்டம் பிசினஸா மாறினதுக்கு நீங்க யாரை தப்புன்னு சொல்றீங்க? அரசு மருத்துவமனைகள் ஒழுங்கா நடக்காம போனதுக்கு யாரெல்லாம் காரணமோ அவங்களா தான் முக்கிய குற்றவாளிகள். 7% ஜிஎஸ்டி வாங்குற சிங்கப்பூர் மக்களுக்கு மருத்துவத்தை இலவசமா தர்றப்போ 28% ஜிஎஸ்டி வாங்குற நம்ம அரசாங்கத்தால ஏன் மருத்துவத்தை இலவசமா தருவா? 12% பல தாய்மார்களோட தாலி இருக்கிற சாராயத்துக்கு ஜிஎஸ்டி கிடையாது. நம்ம நாட்டோட நம்பர் ஒன் அரசு மருத்துவமனையில ஆக்சிஜன் சிலிண்டர் இல்ல. என்னடா காரணம் கேட்டா, 2 வருஷமா அதை சப்ளை பண்றதுக்கு பணம் பாக்கி. எப்படி இன்னொரு கவர்மெண்ட் ஹாஸ்பிட்டல் டயாலிசிஸ் பண்றப்போ கரண்ட் கட் ஆயிடுச்சு, 4 பேர் செத்தே போயிட்டாங்க. கேவலம் அங்க ஒரு பவர் பேக்கப் கூட இல்ல. இன்குபேட்டர்ல வச்சிருந்த ஒரு குழந்தைய பெருச்சாலி கடிச்சு இறந்து போறதுல நம்ம ஊர்ல மட்டும்தான் ஜனங்க நோயை பார்த்து பயப்படுறத விட கவர்மெண்ட் ஹாஸ்பிட்டல்ஸ் பார்த்தா பயப்படுறாங்க. அந்த பயம்தான் பிரைவேட் ஹாஸ்பிட்டல்ஸோட இன்வெஸ்ட்மெண்ட். சார், கொலையை நியாயப்படுத்த பாக்குறீங்களா? நான் செஞ்சது கொலையே இல்லை. அவன் சொன்னான் செல்லரிச்சு போன மெடிக்கல் சிஸ்டத்தோட கிளீனிங் ப்ராசஸ். பூங்குடின்ற ஒரு சின்ன பொண்ணை பணத்துக்காக கொண்டுட்டேன். பூங்குடி மாதிரி எத்தனையோ மரணங்கள் வெளியே தெரியாம என்ன நடந்துகிட்டு இருக்கு. முறையான மருத்துவ வசதி கிடைக்காம தினம் தினம் தங்களுக்கு நெருக்கமானவங்களை இழந்துட்டு தவிக்கிற ஒவ்வொரு சாதாரண மனுஷனுக்குள்ளையும் இருக்கிறான். சார் சொல்லுங்க, நியாயமா நியாயமா சார்? சார், என்னதான் சார் வேணும் உங்களுக்கு? இலவச மருத்துவம் பணம் சம்பாதிக்க 1000 வழி இருக்கு, மருத்துவம் அதுக்கான வழி கிடையாது. இந்த துறையில இருக்கிற கடைசி வியாபாரியை துரத்தி அடிக்கிற வரைக்கும் என் போராட்டம் தொடர்ந்துகிட்டு தான். உங்க அப்பா அம்மாவை மெடிக்கல் ஏறனால கொண்டுட்டாங்க, அதனால நீங்க இதை செஞ்சுட்டு இருக்கீங்க. சோ இந்த பர்சனல் ரிவெஞ்ச் எடுத்துக்கலாமா? நதிங் பர்சனல், ஜஸ்ட் சர்வீஸ். गूज़बम्स देने वाला सीन था। एंड जिस तरीके से वो पूरा बता रहे थे ना, ऐसे मैंने बहुत सारे सीन देखे, जैसे महेश बाबू का फार्मर वाला सीन देखा हुआ है, जब वो लोगों को बताते हैं महर्षि के अंदर कि किस तरीके से लोगों को फार्मिंग में आना चाहिए, सैटरडे संडे अपना निकाल के, और ऐसे यंगस्टर्स को प्रमोट करते हैं। और फिर महेश बाबू ने एक बनाया था कि किस तरीके से आपको मतलब एक गाँव अडॉप्ट करना चाहिए, तो वैसे विजय जी का भी एक प्रेस मीट सीन है कथी में, तो वैसा है। तो हर एक का इनका जो प्रेस वाले सीन होते हैं ना, जिसमें लोगों रेकमेंड करते हैं, तो वो बहुत ही ज्यादा मतलब दिल को छूने वाले होते हैं और गूज़बम्स देने वाले होते हैं। इसका मैं थोड़ा बैकअप तेरे को बताना चाहूंगा। लाइक ऐसा हुआ था कि इनके जो फादर है,
इनके फादर को एक बुरे आदमी ने वो हॉस्पिटल उनसे बनवाया था, और बनवाने के बाद उनकी बीवी के मतलब उनकी बीवी जब प्रेग्नेंट थी तो उनके बच्चे को फिर मरवाने को छोड़ दिया था, पर वो बच्चा बच गया था इनके पर, लेकिन उसकी ऐसी हालत कर दी थी और जान के उसका मिसकैरेज करवाने की कोशिश की गई थी, और साथ में उनको खुद के उसके बाप को ही मारा उन्होंने था। तो वैसा करके तो वो यही बताना चाहते हैं कि अगर हॉस्पिटल में और साथ में डॉक्टर जो है जो सबकी जान बचाता है जो सबको जान देता है वो अगर ऐसा कभी खराब निकल आए तो वो चीज कभी सही नहीं हो सकती, और मेडिकल लाइन में आप कभी भी क्रिमिनल नहीं हो सकते, अगर क्रिमिनल हो तो खत्म करो। तभी तो उनको पूछा कि आपको क्या आप जस्टिफाई कर रहे हो ये मौत को, तो उन्होंने बोला नहीं जस्टिफाई नहीं, मैंने जो था साफ सफाई की है, मैंने कुछ खराब काम नहीं किया, मैंने सिर्फ करप्शन हटाई है यहाँ से। अगर हम इंडिया की बात करें तो रिसेंटली अभी 2 साल ही हुए हैं जीएसटी को आए हुए, और ये एक्चुअली जब स्टार्टिंग में जीएसटी आया था तो इसकी वजह से बहुत ज्यादा कंट्रोवर्सी क्रिएट हुई थी, क्योंकि एक्चुअली बहुत सारी ऐसी ऐसी चीजें थी जिन पे जीएसटी लगना चाहिए बट नहीं लगा, और जिन पे नहीं लगना चाहिए उन पे लग गया था, जैसे कि इन्हें बात करी मेडिकल फील्ड की, और ऐसे 2-3 चीजें और भी मेरे हिसाब से, ऐसे तम्बाकू की बात करें, और वो बहुत सारी ऐसी चीजें थी जिसमें बहुत ज्यादा प्रॉब्लम थी, और अभी आई से 2 साल हो चुके हैं तो बहुत सारी चेंजेस अभी भी हो रहे हैं जीएसटी में, इसकी वजह से सीए को अभी भी बहुत ज्यादा प्रॉब्लम अभी भी होती है। अगर हम सीन की बात कर दो जिस तरीके से हमारे मेन हीरो ने पूरे मीडिया को एड्रेस किया, वहाँ के लोगों को एड्रेस किया, वो एक्चुअली सब मुझे बहुत टची फील हुआ कि एक्चुअली वो बहुत सही बात बोल रहे थे। ऊपर से उन्होंने ये भी बोला लास्ट में कि हमें उनको क्या, उनको पूछा गया क्या चाहिए आपको, तो उन्होंने ये बोला कि मुझे फ्री मेडिकल एड चाहिए, और हमने बहुत सारी से डेवलप्ड नेशंस के अंदर देखा हुआ है कि वहाँ पे मेडिकल सर्विसेज काफी हद तक फ्री दी जाती है, एंड अभी दिल्ली के अंदर भी हमने देखा दिल्ली के अंदर फ्री की गई है काफी हद तक, तो वैसा होना चाहिए, पर यह है कि हमारे यहाँ पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है, और ऊपर से आपको पता है कि इंडियंस तो हर चीज का थोड़ा तोड़ निकाल लेते हैं, तो फिर ये हो सकता है इसको एक्सप्लॉइट करना और इसमें से फिर इसमें भी और करप्शन आना, तो बहुत सारी चीजें हो सकती है, लेकिन यह है कि ये एक बहुत इंपॉर्टेंट इशू पे टच किया है और इसके रिलेटेड कुछ होना जरूर चाहिए। बाकी बहुत इंप्रेसिव क्लाइमेक्स सीन था, आप लोगों को कैसे लगा आप कमेंट से जरूर बताएगा, और ऐसी लाइक करते जाए, कमेंट करते जाए, शेयर करते जाए और सब्सक्राइब करते जाइए। बाय।